साहब कबीर ने कहा मनुष्य नीच है, मनुष्य गिर चुका है अपने कर्मों से, जानवरों से बदतर मनुष्य है। उस समय के ब्राह्मण और मुल्लाओं ने जो है उनका खंडन किया, विरोध किया, विरोध प्रदर्शन किया। तब कबीर को सामने आना पड़ा। साहब कबीर ने कहा कि ठीक है, मैं इसका प्रमाण देता हूँ कि मनुष्य जानवर से भी बदतर है, इसका प्रमाण मेरे पास है। लोगों ने कहा क्या प्रमाण दे रहे हैं? कहना 2 डलियां मंगाओ, 2 टोकरी मंगाओ, एक टोकरी में भरा हुआ मांस और एक टोकरी में भरा हुआ फल। 2 टोकरी लाया गया, मांस का और फल का। कबीर ने कुत्ते को आवाज दिया, एक कुत्ता दौड़ता हुआ आया, उसके सामने साहब कबीर ने फल रखा। खाना तो दूर, वह फल की तरफ देखा भी नहीं, फल की तरफ देखा भी नहीं। फिर साहब कबीर ने जब उसके तरफ मांस रखा तो मांस जो है झपट कर खाने लगा। तब कबीर ने कहा यह कुत्ता जो है, जब मुसलमानों की मस्जिद की आवाज आती है, अजान की आवाज आती है, चाहे हिंदुओं के मंदिर की अजान, मंदिर की घंट की आवाज आती है, ये कुत्ते आवाज देते हैं। जानते हैं ये क्या कहते हैं? यदि किसी के घर अनुष्ठान होता है, पूजा होता है, पाठ होता है, किसी ब्राह्मण के शंख की आवाज आती है, घंट की आवाज आती है, मस्जिद, चाहे मस्जिद मंदिर से, चाहे कहीं पूजा अनुष्ठान से आती है, तो आसपास के नगरों में, चाहे गांव में, कहीं भी आपने अनुभव किया होगा कि कुत्ते आवाज देते हैं अपनी बोल में। तो कबीर ने बोला ये कुत्ते क्या कहते हैं मालूम है? ये कुत्ते ये कहते हैं, ऐ ईश्वर, ऐ परमात्मा, इन इंसानों को तुमने कुत्ता क्यों नहीं बना दिया? क्यों हमको कुत्ता बनाया? अरे हमने तो इनका भोजन शुरू भी नहीं किया खाना, लेकिन इन लोगों ने मेरा भोजन खाना शुरू कर दिया। इसलिए कबीर ने इंसान को नीच कहा, कुत्ता से भी बदतर कहा, क्योंकि ये कुत्ते इतने अनुभवी होते हैं, इनके पास इतना अनुभव होता है कि ये ईश्वर से सीधे प्रार्थना करते हैं कि है मनुष्य, ऐ ईश्वर, इन मनुष्यों को कुत्ता बना देता, क्योंकि इन्होंने मेरा भोजन शुरू कर दिया, लेकिन मैंने इनका भोजन नहीं शुरू किया। तो कबीर एक ऐसे संत थे जिन्होंने साक्ष्य प्रमाण दिया, भक्ति का प्रमाण दिया, अपने अंधकार में नहीं रखा। परमात्मा कहाँ है, किस अवस्था में, कहाँ विद्यमान है, उन्होंने प्रमाणित करके सिद्ध किया। अंधकार में नहीं किया लोगों को। ये नहीं कि कोई कमरा में जाकर के, एक अंधेरे कमरे में जाकर के चिल्लाए प्रकाश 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 प्रकाश। चिल्लाने से प्रकाश नहीं हो जाएगा। जब तक मनुष्य स्वयं दीपक नहीं जलाएगा तब तक अंधकार दूर नहीं होगा। तो कबीर ने स्वयं दीपक जलाने की बात किया, बुद्ध ने स्वयं दीपक जलाने की बात किया। देखिए आज के गुरु लोग, आज के संत लोग करे चिल्लाओ चिल्लाओ, राम राम चिल्लाओ, कृष्ण कृष्ण चिल्लाओ। चिल्लाने से कमरे में प्रकाश नहीं हो जाएगा जब तक स्वयं अपने घट के अंदर उस परमात्मा को इंसान झांकेगा नहीं, देखेगा नहीं, सद्गुरु की सानिध्य में नहीं देखेगा। तब तक मनुष्य जो है परमात्मा का बोध नहीं कर पाएगा। वो क्षणिक सुख कर रहा है, क्षणिक सुख की अनुभूति की भक्ति कर रहा है, क्षणिक सुख से कुछ होने वाला नहीं है। इसलिए कबीर ने कहा मनुष्य नीच है, क्योंकि